Yet. Can everyone hear me? Am I audible? Yeah, you are perfectly audible. आवाज आ रही है, बिल्कुल आ रही है आपकी आवाज। हेलो इधर आ जाओ डॉक्टर फाइजर। Sorry, due to some technical issues, you know, we are starting a bit late. A very warm welcome to all the panelists of this session today. I would like to thank you all for taking out time for this conference. And the theme of today's conference is Disabilities and Poverty Reduction Strategies in the Developing Countries. I would like our honorable panelists to thank them, and this session will be chaired by Mr. Zeghem M. Rizvi. He will be joining us soon for this session. I would request Hadeep Bhai to give a brief intro about CODIAC, so we shall then start our program accordingly. Over to you, Hadeep Bhai. Jai Assalamu Alaikum. CODIAC is I think not new to all of you. Hum isse pehle bhi is pe baat karte rahe hain aap logon ko hum yahan pe host hamare program mein karte rahe hain. Thank you very much for joining us again today. Actually pehle aur aaj mein farq sirf ye hai ki pehle hum bata rahe the ki aisa kuch hone wala hai ki hum pure Pakistan se स्टेक होल्डर्स को जो डिसेबिलिटीज के हवाले से कोई भी काम कर रही उन सब को एक बेहतर रिजल्ट अचीव करने के लिए अपनी प्रोग्रेस को एनहेंस करने के लिए हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म उस पर सब लोगों को इंगेज करेंगे कि जिसके बाद फिर आपस में कोलैबोरेशन, आपस में नेटवर्किंग, आपस में एक दूसरे की कैपेसिटी एनहेंस करने की सोच और एक दूसरे को सपोर्ट करने की सोच वो परवान चढ़ेगी. तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले हम बात कर रहे होते थे इस प्रोग्राम इस प्लेटफॉर्म के एस्टेब्लिश होने की और आज बात कर रहे हैं हम तो वो प्लेटफॉर्म ऑलरेडी है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से इसमें पार्टिसिपेशन है न सिर्फ एनजीओज डीपीओज बल्कि कॉरपोरेट सेक्टर की गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस की और फ्रॉम द हाईएस्ट ऑफिसेस टू एनजीओज और डीपीओज या बहुत ही किसी एक इलाके पे लिमिटेड किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन की जो वहाँ पे पर्सन विद डिसेबिलिटीज की एम्पावरमेंट और इंक्लूजन पे काम कर रहे हैं वो तमाम इसके अंदर अपना रोल प्ले कर रहे हैं और एक लेवल प्लेइंग ग्राउंड सबको CODIAC ने प्रोवाइड किया है. तो मैं ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहूंगा, आप सबका शुक्रिया के स्टेक होल्डर्स की नेटवर्किंग के अलावा ये जो लीडरशिप इसमें काम कर रही है उसको एक्नॉलेज करने का भी एक प्लेटफॉर्म है और यू आर among the leaders who are working in inclusion and empowerment of persons with disabilities. Thank you very much. I will leave the floor for the official formal proceedings of the conference. Thank you very much. Thank you Adib Ajaz sir. And now I would like to thank Mr. Zeghem M. Rizvi. He is the chairman PM Housing Task Force Advisor Minister of Science and Technology. We welcome you sir. He is the guest of honor for this session today. In panelists, we have Mr. Ishtiaq Beg, is the founding president, Make-A-Wish Foundation. He'll be joining us soon. Dr. Izharul Haq Hashmi is the director of the program, Punjab Welfare Trust for Disabled. Mr. Shahbaz Ul Islam, general manager, CCD, Sui Southern Gas Company. And let's start the session. We know that disability and poverty, it goes hand to hand. And people with disabilities are much likely to experience material hardships such as food insecurity, inability to pay rent, utilities, and they are not being able to get
enough of their medical care. डॉक्टर फायजा सॉरी फॉर ये जो स्टिग्मा है ये जो चीज है डिसेबिलिटी इसकी वजह से ये लोग जो पर्संस विद डिसेबिलिटीज हैं ये डबल स्टिग्मेटाइज हो जाते हैं कल भी हमने सेशंस में अपने बहुत बात की कि हमको क्या चेंजेस लेकर आने चाहिए किस तरह से स्टेक होल्डर्स को सबको इन्वॉल्व होना चाहिए सो आई वुड फायजा आप क्या समझते हैं कि डिसेबिलिटीज हमारे मुल्क में किस तरह से और क्या क्या चैलेंजेस को फेस कर रही है एंड हाउ वी शुड ओवरकम दिस इशू ओवर टू यू सर जी बिस्मिल्लाहिर्रहमान एक मिनट जैगन साहब कुछ कहना चाह रहे थे तो प्लीज जो शिकायत आ रही है कि इन फ्रंट पे सर हाशमी कैन यू हियर मी फ्रंट पे वो डाले सुन रहा हूं आपको क्योंकि वरना हमारी वो एक फिर बेकार हो जाएगी इंटरप्रेटर जो है वो उसको एक्टिव करे फ्रंट पे दोबारा जगम साहब फरमाइएगा मैंने कहा कि शिकायत आ रही है मुझे भी आई है कि जी साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर जो है वो फ्रंट पे मुझे नजर नहीं आ रहा जो बातें जी बिल्कुल वेरी गुड सजेशन बोलना चाहिए और लोग कहेंगे इजहार साहब ने कही है वो उन तक नहीं पहुंच रही है हमारी आधा मकसद फौत हो जाएगा अगर हम वो उन तक नहीं बात पहुंचाएंगे तो इंटरप्रेटर हमारा कहां है आज का जी सर दे आर इन हियर लेट मी चेक शायद कुछ उनकी कनेक्टिविटी का इशू हो रहा है ना हो गई दे आर हियर इशू कम्युनिकेशन का इशू तो होता है उनका सबसे बड़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फायजा थैंक यू सो वेरी मच एसोसिएशन है आपके साथ सिंस लॉन्ग दारुसुकून से और अदीब जावेद साहब को और बाकी पैनलिस्ट जो हैं वो डेफिनेटली दे आर एक्सेप्शनली गुड पर्सन विद हैविंग हाई इंटेलिजेंस वैल्यूज और जैगम साहब से चूँकि ताल्लुक जो है मोहब्बत का भी है और ही इज़ अ ग्रेट मेंटर एंड इंस्पिरेशन तो मैं बुनियादी तौर पे जो जहाँ से आपने बात ख़त्म की मैं वहाँ से ही पिक करता हूँ कि डबल जेपर्डी है पर्सन विद डिसेबिलिटी के साथ तो या तो हम वही प्रोटोटाइप या स्टीरियोटाइप थिंकिंग के मुताबिक इस काम को आगे बढ़ा लें और लोगों को कहें कि हाँ ठीक है हम कुछ हेल्प हम करेंगे कुछ आप ग्रो करें मिलजुल के चीज़ों को बेहतर बनाएं आगे बढ़ाएं हम आपके साथ सिंपथाइज करेंगे आपके जख्मों पे मरहम रखेंगे और कुछ कोटास भी होंगे आपके लिए कुछ आप अपनी भी एफर्ट करें तो ये हॉज पॉज सिस्टम्स जो हैं और मैकेनिज्म्स जो हैं ये कभी भी सक्सेसफुल नहीं होंगे इसके लिए हमें एक जामे और मजबूत निज़ाम वज़ा करना पड़ेगा जो सिस्टम बेस्ड अप्रोच और राइट बेस्ड अप्रोच को हाइब्रिडाइज करके उनको साथ मिला के डिवेल्प किया सबसे बड़ा इशू जो है वो ये है कि कम्युनिटी जो है एक बर्डन फील करती है पर्सन विद डिसेबिलिटी को ओवरऑल ग्लोबली ये सिर्फ पाकिस्तान का फिनोमेना नहीं है हर जगह और उनको बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज जो हैं उनके लिए जनरेट करने पड़ते हैं कि वो सरवाइव कर सकें और वो चल सकें सोसाइटी में डिफरेंट तरीके से बुनियादी तौर पे कंप्लीट रिहैबिलिटेशन का मतलब है उनकी इमोशनल फिजिकल फाइनेंशियल और सोशल रिहैबिलिटेशन ये होमोजेनाइज पैटर्न डेवलप करना पड़ेगा जिसके तहत ये सारे काम हो सके सबसे बड़ा जो हम देखते हैं वो है उनका एजुकेशनल वोकेशनल और टेक्निकल स्किल बिल्डिंग का जो फिनोमेना है उसको हम देखते हैं कि उसमें एक बहुत बड़ा मसला और प्रॉब्लम हमें नज़र आ रहा है अगर हम उनको अच्छी एजुकेशन दे सकें जैसे विजुअली इम्पेयर्ड हैं हियरिंग इम्पेयर्ड हैं फिजिकली चैलेंज्ड हैं तो चूँकि मैं इन दोस्तों के साथ काम करता हूँ तो मुझे पता है कि अगर उनकी कैपेसिटी है और उनकी को हमने एक अच्छे प्रोग्राम के जरिए डेवलप कर लिया है और अच्छे ह्यूमन रिसोर्स में कन्वर्ट कर लिया है तो वो एक
नॉर्मल ह्यूमन बीइंग जिनको हम कहते हैं उनसे बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि वो कंसंट्रेटेड होते हैं, फोकस होते हैं और बहुत ज़्यादा मोबिलिटी का भी इशू होता है, तो वो अपनी जगह पे अच्छा काम करते हैं। दूसरा ये है कि हमने ये भी देखा कि अगर उनकी वोकेशनल स्किल बिल्ड की जाए और ऑक्यूपेशनल वोकेशनल को जेल करके उनके ओवरऑल परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया जाए, तो वो बहुत अच्छे तरीके से सेल्फ एम्प्लॉयड हो सकते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, चूँकि मैं वन ऑफ द बोर्ड मेम्बर्स ऑफ हुकूमत एज वेल, और दुनिया में जो पर्सन में डिसेबिलिटी है ना इन्हें क्रेडिट वर्थी समझा जाता है, ना ट्रस्ट वर्थी समझा जाता है, ना बिजनेस वर्थी समझा जाता है। तो हुकूमत ने शुरू से ही एक इंक्लूसिव मॉडल रखा सामने, और उसमें हमने मुझे याद है कि तीसरा बार और हमारा जो था वो पर्सन विद चैलेंज पर्सन था, पर्सन विद डिसेबिलिटी था, लोअर लिम्ब की उसका प्रॉब्लम था लोअर लिम्ब का। लेकिन फिर आज से 5 साल पहले हमने एक डेडिकेटेड सेग्रीगेटेड प्रोग्राम शुरू किया, और उसमें हमने पायलट किया तकरीबन 2300 पर्सन विद डिसेबिलिटी को हमने फाइनेंशियल असिस्टेंस दी इन टर्म ऑफ इंटरेस्ट फ्री माइक्रो फाइनेंस। और एक्सेस टू फाइनेंस की वजह से जब हमारे पास डाटा आया तो इट वाज ऑल अमेजिंग दैट ऑल 100% रिकवरी वाज मेड, और तमाम पर्सन विद डिसेबिलिटी ने इन ड्यू टाइम अपनी जो इंस्टॉलमेंट्स हैं वो वापस की। इसके बाद एक डेडिकेटेड प्रोग्राम शुरू किया हुकूमत और पंजाब सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने, और इसमें पिछले 2.5 साल में अभी तक 15,000 के लगभग लोगों को माइक्रो फाइनेंस दिया गया है। और हुकूमत की ओवरऑल परफॉर्मेंस ये है कि 99.94% रिकवरी रेशो है, पर्सन विद डिसेबिलिटी 100% है। इसका मतलब ये है, इसके अलावा ग्लोबली मुझे कहीं पे भी फ्यू डजन के अलावा कन्वेंशनल माइक्रो फाइनेंस में कुछ लोग 40-50-100 लोग, इसके अलावा कोई डाटा नहीं मिला कि माइक्रो फाइनेंस की एक्सेस दी जाती है पर्सन विद डिसेबिलिटी। तो मैं अपनी बात को इंक्लूड करता हूँ कि हमें उनके वोकेशनल एस्पेक्ट पे, उनकी एजुकेशनल एस्पेक्ट पे इस तरह काम करना चाहिए कि वो उनको एम्प्लॉयमेंट ऑफर हो सके, वो सेल्फ एम्प्लॉयड हो सके, वो बिजनेस मॉडल अपने खुद डिवेलप कर सके, उनको एक्सेस टू फाइनेंस मिल सके एंड क्रेडिट मिल सके, और फिर आखिरी चीज उसको अगर हम मार्केट से लिंक कर सकें तो ये सोने पे सुहागा होगा। इन तमाम चीज़ों की वजह से सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर उस पर्सन की ज़िंदगी में होगा कि उसको ये अंदाज़ा होगा कि मैं किसी काम का हूँ, मैं कोई बोझ नहीं हूँ, उसकी इमोशनल और सोशल रिहेबिलिटेशन भी पॉसिबल हो जाएगी और फाइनेंशियली भी वो वाइबल हो जाएगा। और जो बर्डन है ऑन पब्लिक सेक्टर या कम्युनिटी पे या फैमिली पे, उसको भी रिड्यूस किया जाएगा। एक स्टडी है जिसमें वर्ल्ड बैंक स्टडी को रिस्पॉन्ड किया जाए विद सम इकोनॉमिक एक्टिविटी, तो पाकिस्तान की जीडीपी में 4.6% ऐड कर सकते हैं। थैंक यू सो वेरी मच फ्रॉम माय साइड एंड ओवर टू फैजा। थैंक यू डॉक्टर इजहार। बिल्कुल आपने सही कहा कि जब पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज कंट्रीब्यूट नहीं कर पाएंगे तो ऑब्वियसली पाकिस्तान की जीडीपी पे भी एक गहरा असर अंदाज होगा। नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट मिस्टर शहबाज इस्लाम, जनरल मैनेजर सीसीडी स्वीट साउदर्न गैस कंपनी, टू सर प्लीज शेयर योर व्यूज रिगार्डिंग डिसेबिलिटीज एंड पॉवर्टी रिडक्शन स्ट्रेटजीज इन आवर कंट्री। मैं अगेन रिक्वेस्ट करूंगा साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर प्लीज लाइए, वो जो डेफ लोग हैं उनके मैसेज आ रहे हैं कि आपस में आप बात कर रहे हैं, व्हाट फॉर अस। ओके सर, सर मैं कर रही हूं, उनकी तरफ से कनेक्टिविटी का इशू आ रहा है कुछ, मैं दूसरा अरेंज कर रही हूं। अस्सलाम वालेकुम। देखिए
मैं थोड़ा सा बात कर लूं कि डिसेबिलिटी पे, और अभी इरफान साहब ने इसको उसको एक्चुअली टच भी किया है. देखिए, द टोटल वर्ल्ड की पॉपुलेशन स्टैटिस्टिक्स बताती है कि 10% ऑफ द टोटल वर्ल्ड पॉपुलेशन फॉल्स अंडर दिस डिसेबिलिटी और डिफरेंटली एबल्ड, 10%. और कोई 1998 का जो स्टैटिस्टिक्स पाकिस्तान का था, आई एम टॉकिंग अबाउट समथिंग लाइक 1998, it was 2.48 aur kehte hain ki abhi koi it is something like 2.7%, exact statistics available nahi hai, but it is 2.7%, which means ke disability in Pakistan world ke hisab se kam hai. World average is 10%, Pakistan is 2.65%, but it has increased over the last decades or so. So I think it is a point of concern, and ye kehna ki it is a minority, I think 2.65% of the total population is not a minority, it is an issue which we need to seriously think. Now my solution to this is simple. Main aapko kuch statistics aapke samne rakh deta hu, and then in statistics ke basis pe मैं अपना केस बिल्ड कर देता हूँ. देयर समथिंग लाइक पाकिस्तान इन 2050 वुड बी द फिफ्थ लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड, और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, दिस इज अवेलेबल इन रूटर्स, ब्लूमबर्ग एंड ऑल दीज, व्हिच वुड बी समथिंग लाइक 350 मिलियन पीपल इन पाकिस्तान. एंड रिमेंबर 2.65% ऑफ दिस 335 मिलियन would fall in this disabled and differently abled people. Good thing about it is that Pakistan has, you know, the average age of Europe is 40, US is 38, Canada 42, Russia 38, Middle East 30, Pakistan 22. So that's a huge advantage we have as a nation. You know, this we need to understand that disability, they are not problems to be managed. ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट मेरे ख्याल में, अगर हम इसको इस तरीके से डेवलप कर लें कि दीज आर नॉट द प्रॉब्लम्स टू बी मैनेज बट दीज आर द रिसोर्सेज टू बी डेवलप्ड, और अगर हम इसको प्रॉब्लम की जगह रिसोर्सेज कर लें, एंड रिमेंबर दिस इज 2.65% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन, सो दिस वी आर एबल टू डेवलप दीज रिसोर्सेज, then it would be a huge advantage. Now, how can we develop these resources? Giving them higher education and making them employable, that is probably not the solution. I think, you know, Japan, US, the Asian tigers, 80 to 90% of the people went for vocational training, and that is, I think, the solution for the disabled people is you know, Qaid-e Azam ne 1948 mein ye keh diya tha, I must emphasize that greater attention should be paid to the technical and vocational training. So we, I think, the solution is vocational training. Markaz Umeed ek jo institute hai usme we have been able to बेसिकली इस पर हम करने में कामयाब हुए. उन्होंने अपना एक हुनरमंद एम्प्लॉयबिलिटी प्लान बना, प्रोग्राम बनाया, जिसमें यू नो पॉपकॉर्न, चिप्स, इलेक्ट्रिशियन, इसकी चीज, ये हुनर सिखाने की कोशिश की कि पॉपकॉर्न कैसे बनाते हैं, यू कैन सेल इट. हमने एक स्टेप आगे गए, हम इनको, इन बच्चों को एंटरप्रेन्योरशिप की स्किल्स भी देंगे, बिकॉज देन द आइडिया इज कि वो पॉपकॉर्न बनाना या छोटे छोटे इलेक्ट्रिशियन का काम सीख तो जाएं, लेकिन उसके साथ साथ उनका वो बिजनेस भी कर सकें. सो एम्प्लॉयबिलिटी की भी हम इसमें इसको ट्रेनिंग दे रहे हैं, एंड यू नो यू गो फॉर द KVTC, वहाँ पर भी यही हो रहा है. सो द बेसिक हम जो गलती एज अ कंट्री हमने की है, वो यू नो शायर कहता है ना, उम्र भर हम यूं ही गलती करते रहे गालिब, उम्र भर हम यूं ही गलती करते रहे गालिब, धूल चेहरे पे थी और हम आईना साफ करते रहे. सो वी एज पॉलिसी मेकर्स, एज पीपल हु कैन ब्रिंग चेंज, हैव नॉट रियलाइज दिस,
or but the good thing about it that we have been as NGOs, as corporate sector, we have now realized this importance. I think we the problem which is there is कि लोगों को बेसिकली एस्पिरेशंस नहीं मिल रही कि वो वेल्डर बने, वो इलेक्ट्रिशियन बने, बिकॉज ये वो हाई प्रोफाइल जॉब्स के तरफ लोग सोच रहे हैं और जिस जैसे लोग इस इन फंक्शंस पे आ नहीं रहे. हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जहां ये जरूर है कि हम उनके लिए एम्प्लॉय उनको सिखाएं वो हुनर. हमारी एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि हम बिल्ड करें एस्पिरेशंस. ये जो वोकेशनल जो लोग ट्रेनिंग लेते हैं वो इस पे उसको फख्र महसूस करें ये काम करने में. यू नो वो शायद कहता है ना मेरे वी नीड टू बिल्ड दिस इन आर मैं डिसेबल कहना मुझे अच्छा नहीं लगता. सो आई वुड लाइक डिफरेंटली एबल्ड कि मेरे पुख्ता इरादे खुद मेरी तकदीर बदलेंगे. मेरे पुख्ता इरादे खुद मेरी तकदीर बदलेंगे. मेरी किस्मत मोहताज नहीं हाथों की लकीरों की. वी नीड टू बिल्ड दैट. वी नीड टू क्रिएट दैट एनवायरनमेंट फॉर देम. सो इन शॉर्ट थ्री थिंग्स. वन, वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट वोकेशनल ट्रेनिंग इज व्हाट दे शुड लुक इनटू. वी नीड टू क्रिएट दैट एनवायरनमेंट जहां पे वो वोकेशनल ट्रेनिंग की तरफ जाए. वी नीड टू क्रिएट द एम्प्लॉयबिलिटी. एम्प्लॉयबिलिटी के या तो वो एम्प्लॉयबल हो कहीं पे. और मैं आपको बताऊं बहुत जरूरत है पाकिस्तान में, दुनिया में. और ये जो मैंने एवरेज एज बताई वो एवरेज एज ये जो वोकेशनल का लोग काम करते हैं वो प्राइमरली यंग लोग ज्यादा करते हैं. सो वो एडवांटेज हम दुनिया में हासिल करें, पाकिस्तान में हासिल करें, एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ाएं और दूसरी तरफ उनको एंटरप्रेन्योर्स भी बनाए. हमने फर्स्ट लेडी से बात भी करी है. फर्स्ट लेडी इस पे काम भी कर रही है जिसपे ये और शायद इजहार साहब ने इसका जिक्र भी किया कि हम इनको सॉफ्ट लोन्स भी दें ताकि ये अपना बिजनेस भी शुरू कर सके. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि हम इनको ये एस्पिरेशन बिल्ड करें कि ये के, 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 ये टायर वाला कोई बुरा काम नहीं है, पंचर बनाने वाला कोई बुरा काम नहीं है, इलेक्ट्रिशियन कोई बुरा काम नहीं है. सो थिंग्स लाइक दीज, पॉपकॉर्न बेचना कोई बुरा काम नहीं है, चिप्स बेचना कोई बुरा काम नहीं है. एंड देन दे बिकम अ रिसोर्स ऑफ आवर कंट्री. थैंक यू वेरी मच सर फॉर योर इनपुट. Now I would like to request Mr. Zegham M. Rizvi, Chairman, PM Housing Task Force and Advisor, Ministry of Science and Technology. Sir, please, आप क्या समझते हैं कि as Pakistan, as a developing country, हमें क्या strategies अपनानी चाहिए और हमें कैसे इन मामलों से निपटना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले तो मैंने जो अभी सुना है डॉक्टर शहबाज साहब ने जो कहा ना कि हमारी सबसे बड़ी गलती तो यह है कि धूल चेहरे पे थी और हम आईना साफ करते रहे. हम अगर चाइने में आईना में हमारा चेहरा बुरा लगता है तो हम दूसरों पे इल्ज़ाम लगा रहे होते हैं. बेसिकली हमें अपने चेहरे को यानी कि खुद को ठीक करना है. आई नाउ सी आपके साइन लैंग्वेज की वजह से मैं देख रहा हूँ कि अब डेफ लोग जो हैं वो आ गए, इरफान मुमताज भी आ गए. एनीवे, सो ये बात बुनियादी चीज़ है. देखिए बात मैंने जैसे कहा था कि जैसे कल मैंने एक बात की थी के इशू हमारे मुल्क में कोई तकरीबन आज से 2 साल पहले तक तो 2% एम्प्लॉयमेंट कोटा कहते थे, ठीक है ना जी. उसकी कोई एनफोर्समेंट का आज तक कोई मैकेनिज्म नहीं था. लेकिन 2 साल पहले समबडी अमेंडेड सम ऑर्डिनेंस और उसमें गलती से या जानबूझ के डाल दिया कि वो 2% को भी निकाल दिया गया. दैट मीन्स लीगली वो 2% की एनफोर्समेंट भी अमली तौर पर तो हो ही नहीं रहा था. लीगली भी वो ख़त्म हुआ. फिर वो बड़ी भागदौड़ हुई तो अभी वो 1% उन्होंने रीइंस्टेट किया. मैं बहुत एहतजाज किया, सब कुछ है, लेकिन बेमानी सी बात हुई कि वो 1% भी तो एनफोर्स करे ना. तो मैंने स्टार्ट लेता हूँ कि जो है मैंने कल भी जिक्र किया था टेक्सास ह्यूस्टन में रिहैबिलिटेशन कमीशन है.
बेहतरीन, इस तरह के बहुत जगह आप अगर रिसर्च कीजिए, बहुत जगह मॉडल हैं कि रिहैबिलिटेट लोगों को कैसे किया जाए, जिसकी हम उर्दू में ये कह सकते हैं या अपने माशरे में कि हमें उन्हें मछली नहीं देनी बल्कि उनको सिखाना है कि मछली पकड़ के अपना कारोबार कैसे, डोंट गिव देम द फिश बट गिव देम, टीच देम हाउ टू कैच द फिश। तो वो कमीशन ये करता है कि जी लोगों को, डिसेबल लोगों को एंगेज करते हैं, उनको पहले वो एक प्रॉपर वोकेशनल ट्रेनिंग जो सर्टिफिकेट के साथ होती है प्रॉपर 3 महीने की वो देते हैं, उसके बाद वो उनको मुख्तलिफ अदारों को वो भेजते हैं, डिपेंडिंग अपॉन किस स्किल में उनको ट्रेन किया है उन्हें भेजा जाता है। और मसलन किन को भेजा जाता है कि जिनके पास 2% कोटे से शॉर्टफॉल हो रही है, उस वो डाटा अवेलेबल होता है कि किस अदारों में 2% की शॉर्टफॉल है, तो वहाँ पे वो उनके पास जब पूछे वो कहते हैं हमें बंदे नहीं मिलते, तो कमीशन वहाँ पे उन लोगों को भेजता है और उनसे कहता है आप 3 महीने इन्हें रखें, 3 महीने अगर ये 3 महीने के बाद परफॉर्मेंस में आपके मेयार पे पूरे उतरे तो रेगुलर एम्प्लॉयमेंट, जैसे हमारे सिस्टम में भी प्रोबेशन पीरियड होता है, तो दे आर योर रेगुलर एम्प्लॉयज। और अगर आप समझते हैं कि जी ये लोग, इनमें ये शॉर्टफॉल थी, ये कमी थी, तो पूरा परफॉर्मेंस एवेल्यूएशन का एक उनका पैरामीटर है, चार्ट है, उसके बाद हमें फीडबैक दीजिए कि इस लड़के में स्किल की कमी थी, एटीट्यूड की कमी थी, टेम्परामेंट की कमी थी, ताकि हम उसको दुरुस्त करें। वो फिर 3 महीने की तनख्वाह वो कमीशन देता है, मतलब अदारे के ऊपर कोई पेनल्टी नहीं है। सो हमें एक तो ये ऐसे जो है ना अदारे, जो मैं कल भी कहा था, परसों मैंने डॉक्टर आरिफ अलवी साहब जो प्रेजिडेंट हैं उनसे जो हमारी तकरीब थी उसमें भी कहा था कि हमारे यहाँ बातें तो हैं, उनकी कोई अदारा नहीं है जो ये देखे कि ऑन ग्राउंड एनफोर्समेंट हो रही है या नहीं हो रही, तो ये एक इशू है। दूसरा जो मेरे मोहतरम दोस्त निधार आशमी साहब ने कहा, ये अखुवत में ये बहुत अच्छे काम तो वो कर ही रहे हैं बहुत से माइक्रो फाइनेंस के, तो डॉक्टर अमजद साजिद साहब के साथ हमने एक छोटा सा माइक्रो फाइनेंस प्रोग्राम फॉर द पर्सन विद डिसेबिलिटीज किया था, उसमें कुछ फंड मैंने कंट्रीब्यूट किए थे खुद और दोस्त साहब आपसे, और डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट की थी कि मैचिंग फंड आप डालें और इन लोगों को फिर आप रोजगार प्रोवाइड करें। उसमें हमने जो एक अच्छी चीज़ की थी कि जी जो कैंडिडेट फॉर द माइक्रो फाइनेंस असिस्टेंस फ्रॉम द अखुवत है, वो लोग हम उनकी एसोसिएशन जो डिसेबल की है, डेफ की है या ब्लाइंड की है, उनके थ्रू फॉरवर्ड करवाते थे। क्यों करवाते थे कि वो एसोसिएशन ये इंश्योर करती थी कि जो भी इसने कर्जा लिया है अखुवत से वो क्या वो वाकई वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो एसोसिएशन के ऊपर ये सॉर्ट ऑफ ए ग्रामीण मॉडल आप कह सकते हैं, तो वो फिर इंश्योर करते थे। और उससे ये फ़ायदा हुआ कि डॉक्टर साहब की तरफ से जो मुझे फीडबैक मिली थी कि वो तकरीबन फिगर्स तो इजहार आशमी साहब के पास होंगी, लेकिन वो मॉडल बहुत चला, फिर प्रीवियस पंजाब गवर्नमेंट ने उन्हें कुछ फंड दिए, तो आई थिंक एज ए ग्राउंड रियलिटी कि इनको स्किल डेवलपमेंट करके रोजगार माइक्रो फाइनेंस देना है वो तो हमारे पास मौजूद है, लेकिन उनको वोकेशनल ट्रेनिंग का अभी तक कोई उस तरह ऑर्गेनाइज अदारा नहीं है जो उन पर फोकस करे। वर्चुअल यूनिवर्सिटी है, डिजिटल यूनिवर्सिटी लाहौर में मैं उनके बोर्ड पे हूँ, मैंने उनको अप्रूव करवाया है कि जी वो स्किल के प्रोग्राम ऑन वर्चुअल डिजिटल प्लेटफॉर्म पे देंगे, ताकि माजूर के लिए मैं ये एक्सपेक्ट करूँ कि जी वो यूनिवर्सिटी में आके बैठे, वो ज़रा मुश्किल है उन लोगों के लिए, क्योंकि इकोनॉमिक भी इश्यूज़ भी उनके बहुत होते हैं, व्हील चेयर के लिए ट्रांसपोर्टेशन के इश्यूज़ हैं, ट्रैवल वगैरह वगैरह, तो वो अभी भी एक काम उसमें कामयाब हो नहीं सका। जबकि मैंने उसमें ये कोशिश कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट्स होते हैं जो जिनके अदारों में पूरी लेबॉरटरीज होती हैं कि वो छोटी छोटी स्किल्स के ऊपर वो लोगों को सिखाते हैं, वी कुड एंगेज देम। तो ये मेरी ख्याल में कि ये चीज़ जो है हमें ऑर्गेनाइज मैनर में करनी चाहिए। अब प्रॉब्लम क्या आ रही है कि देखें कि हमारे जैसे हम भी ये 3 दिन का वेबिनार किया, थैंक्स टू बोडिक एंड अदील साहब एंड अदीब साहब और जो डॉक्टर फायजा वाला सब ये वॉलंटियर कर रहे हैं, हम ये सारी बातें करेंगे। मैंने इनसे रिक्वेस्ट ये की थी कि कम से कम सेट ऑफ रिकमेंडेशंस, जैसे इजहार हाशमी साहब ने कहा और शहबाज साहब ने कहा या मेरे मुंह से, या और भी लोग बातें करेंगे, तो वो कहीं निश्चितन बर्खास्तन में हम बैठे हमने बातें की ख़त्म हो गया वो ना हो, ये
इसका एक प्रॉपर कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट बना के जितने भी अदारे हैं हम अपनी आवाज उन तक पहुंचाएं कि जी ये चीजें ये इश्यूज डिस्कस हुए और ये आगे हमें आगे आगे करना है। मैं मिर्जा इश्ताक बेग साहब को देख रहा हूँ, इनके अदारे ये बताएंगे कि इनके अदारे ने छोटे पैमाने पे सही लेकिन बहुत प्रैक्टिकल काम ऑन ग्राउंड ये कर रहे हैं फॉर एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटीज। तो मैं ये महसूस करता हूँ, जैसे अभी स्टेटिस्टिक्स की बात की थी वो भी अगर आप गौर करें ज़ारा हाशमी साहब ने, तो 2.6% जो है ये क्यों है कि हमारे 98 के सेंसस में, ये बात मैंने कल भी कही थी, एक सवाल है सेंसस में कि क्या आपके घर में कोई माजूर है। अब वो एक सवाल के जवाब में जितने लोगों ने ना कर दी वो तो वैसे खत्म हो गया, इसलिए कि हमारे पंजाब में तो जो नाबीना होता है उसे हाफिज कहते हैं, उसे माजूर नहीं कहते जी, हाफिज जी कह रहे होते हैं। तो जो मेंटली स्लो है उसको अल्लाह लोग साईं लोग कहते हैं। वो सेंसस में मैं बहुत लड़ाई की थी 98 में जो सेंसस कमिश्नर थे कि दुनिया में मिनिमम सेंसस के 10 क्वेश्चंस होते हैं, प्रोबिंग द एक्सटेंट ऑफ डिसेबिलिटी और नेचर ऑफ डिसेबिलिटी। तो हमारे हैं तो अभी भी आप देखिए कि वो कल भी हमने बात की आज भी बात की, जो यूएन की डेफिनेशन है, एक तो हाउ टू डिफाइन कॉल ए पर्सन विद डिसेबिलिटी, फिर उनकी कैटेगरीज हैं ए बी सी यानी कि एक्सटेंट ऑफ डिसेबिलिटी, तो हमारे यहाँ वो भी नहीं है ताकि अगर उनके शिनाख्ती कार्ड पे ऊपर हो कि जी ये कैटेगरी ए या सीवियरिटी इनकी ए है बी है सी है, ताकि उनको जब जॉब में जाए, तो हमारे यहाँ होता है कि छोटी सी उंगली शहीद होती है तो वो लोग जो है वो डिसेबिलिटी कोटे पे आ जाते हैं। अब ये गलत है सही है बट दैट इज मोस्टली हैपनिंग। मैंने बहुत कोशिश की है, करते हैं, आप लोग भी माशाल्लाह यहाँ बैठे हो करते होंगे, तो जो हमारे अदारे हैं इंक्लूडिंग बैंक्स, स्टेट बैंक ने पिछले दिनों डायरेक्टिव इशू किया कि 2% कोटा एम्प्लॉयमेंट का आप पूरा कीजिए, कोई बैंकों में जो रियल डिसेबल पर्सन हैं वो आपको नजर नहीं आएंगे अभी भी, होगा तो बहुत कम होंगे। तो इसलिए कि वो एनफोर्समेंट के जी जो मार्केट को हम टारगेट कर रहे हैं, तो मैं तो लोगों से ये भी कहता हूँ कि देखिए जैसे कल मैंने बात की थी कि ब्लाइंड सिर्फ एक टूल चाहिए उन्हें स्मार्टफोन, डेफ को क्या चाहिए एक टूल कम्युनिकेशन के लिए स्मार्टफोन, वो बाकी आपकी कम्युनिकेशन आज आप पाकिस्तान के ब्लाइंड जिनके पास स्मार्टफोन है ईमेल भेजें विद इन सेकेंड वो आपको जवाब देते हैं, ब्लाइंड उनके दे आर सो माशाल्लाह परफेक्ट। डेफ लोग जो है वो बात करते हैं वो वर्ड में कन्वर्ट हो जाता है, वो भी सॉफ्टवेयर है। और एक मैं बैठ के ले रहा हूं। मैं ये समझता हूँ कि हमारे पास जो एग्जांपल्स तो हैं, लेकिन जो एक तो यह है कि जी जो वोकेशनल ट्रेनिंग को हमें जरूर ज्यादा इसको फॉर्मलाइज करना है, सर्टिफिकेशन करनी है, मैं भी कोशिश कर रहा हूँ, आप हजरात भी कोशिश कीजिए ताकि जो अदारे हैं ना उनको सर्टिफिकेशन दें और उनकी फिर आइडेंटिटी हो कि ये लोग जो हैं ये सर्टिफाइड हैं, और फिर अदारों के ऊपर मॉनिटरिंग हो कि कितने परसेंट लोग जो है ये हमारे डेफ पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ डेफ के इरफान मुमताज़ मेरे सामने बैठे हैं, ये इनको मालूम है कि ये लोग कामयाब तरीन लोग हैं। मैं जब HBFC का चेयरमैन था तो मैंने इरफान मुमताज़ को भी वहाँ पर रखा था और भी कई डेफ लोग और ये लोग थे, बिलीव मी कभी एक भी जरा सी हमें शिकायत नहीं आई कि जी ये काम नहीं करते, दे आर वेरी रियली प्रोएक्टिव, बल्कि जरूर से ज्यादा अपने आप को साबित करते, ट्रेनिंग दे दें। ब्लाइंड लड़का HBFC में आज भी है, पार्शली ब्लाइंड है, वो जो है उनकी कॉल सेंटर पे काम करता है, क्योंकि वो कंप्यूटर पे जो मैसेज आता है वो वॉइस पे कन्वर्ट हो जाता है, वो पढ़ लेता है, वो बात करता है और फिर वो सुन तो सकता है। इज इवन टूडे is doing this job to the satisfaction के call center है ना कि जी मुझे loan लेना है, मुझे loan देना है, ये मेरे problem है, वो शुरू में तो उसे था आप तो ही इस सारा सीख चुका हुआ है, तो वो सारा जब सीख चुका है तो वो call center में कामयाब है। meaning there are so many examples, मैंने जो बताया था कि मैंने दो किताबें मैंने लिखवाई हैं, एक मेरी नवासी ने लिखी है success stories of the deaf और success stories of the blind, जिसका नाम जो blind की है vision beyond sight, एक नहीं है बेनतहा लोग हमारे ब्लाइंड ऐसे हैं। एक लड़की है जिसने PhD कर रही है, MPhil किया है, अभी पाकिस्तान की हमारी एक ब्लाइंड खातून है, वो पाकिस्तान की एम्बेसडर रही है। अब किसी मुल्क में एम्बेसडर हो के कामयाबी से चलाना, आज भी वो फॉरेन सर्विस में है,
उनके भाई लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं, ब्लाइंड हैं, तो मीनिंग हमारे यहाँ जो स्टोरी सक्सेस की है भी वो भी हम उन्हें प्रमोट नहीं करते, और प्रमोट करने की किताबें भी मैंने इसलिए लाई है कि पेरेंट्स को भी यह हौसला बढ़े कि देखिए अगर हम बच्चे का हाथ पकड़ के आगे ले जाएंगे तो ये इतने कामयाब बच्चे हैं, ये देखिए जो जो उसमें कहानियाँ हैं डेफ की हैं या ब्लाइंड की हैं। तो आई थिंक विद दिस आई क्लोज माई रिमार्क्स एंड ओवर टू यू डॉक्टर फायजा, बाकी इंशाल्लाह डिस्कशन चलेगी। थैंक यू वेरी मच सर फॉर योर काइंड वर्ड्स, एंड बिल्कुल सही कहा आपने कि डिसेबिलिटी की स्टैटिस्टिक्स का होना भी बहुत ज़रूरी है, और जो भी कुछ हम इन सेशंस के अंदर डिस्कस कर रहे हैं, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो भी अपना इनपुट हमें देते जाएं साथ साथ कि हम बेहतर इनके लिए और क्या कर सकते हैं, एंड डेफिनेटली विल बी हैविंग सम चेंजेस इन द पॉलिसी मेकिंग एंड विल बी हेल्पिंग देम ऑल्सो। Now I would like to request Mr. Ishtiaq Beg, a very well-known philanthropist, and he is being awarded with Tamghay Imtiaz. He is also a very well-known columnist, and he is also the Honorary Council Journal of Kingdom of Morocco. Welcome, sir. And sir, what do you think ke kya strategies honi chahiye hame apne mulk mein ये देखने के लिए कि हम गुर्बत पे कैसे काबू पाया जा सकता है, और किस तरह से हम पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज को एम्पावर कर सकते हैं और मेन स्ट्रीम में लेकर आ सकते हैं। ओवर टू यू सर। थैंक यू वेरी मच फायजा। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, मैं ट्रैफिक कंजेशन में लेट हो गया ज्वाइन करने में, जिस लगे मेरा इदारा जो है वो भी इन्हीं चीजों पे काम कर रहा है। मैं मेक ए विश फाउंडेशन का फाउंडिंग प्रेसिडेंट हूँ, और मेक ए विश फाउंडेशन एक इंटरनेशनल इदारा है जो दुनिया के 55 कंट्रीज में है, और ये इदारा जो है ये दुनिया की सबसे बड़ी विश ग्रांटिंग का इदारा है, और वो बच्चे जो डिसेबल हों या टर्मिनली इल हों उनकी जो भी मोस्ट चेरिश विश होती है वो ये इदारा जो है पूरा करता है। पाकिस्तान में अपने क्याम से लेकर अब तक हम कोई 13,000 विशेष को पूरा कर चुके हैं बच्चों की, इसमें डिसेबल बच्चे भी थे, इसमें कैंसर के जैसे मर्से मुब्तला बच्चे भी थे, दारुल सुकून जहाँ पे आप भी थी पहले वहाँ के भी बच्चों की हमने विश ग्रांट की है, और इन 13,000 बच्चों में से एक बड़ी तादाद बच्चों की आज हमारे दरमियान नहीं है, मगर हमें खुशी यह है कि ये बच्चे दुनिया से रुखसत होते वक्त कोई हसरत या ख्वाहिश लेके नहीं गए, और उनके चेहरे के ऊपर एक मुस्कुराहट थी, और वो मुस्कुराहट थी कि उनकी ख्वाहिश जो थी एक छोटी सी नन्ही सी ख्वाहिश। अब मैं पॉवर्टी की तरफ आपको लाना चाहता हूं कि पाकिस्तान में इतनी ज्यादा डिस्पैरिटी है, इतनी ज्यादा डिस्पैरिटी है कि जिसका आप अंदाजा नहीं कर सकते हैं। मेरे पास कई कैंसर के मर्ज मुब्तला छोटी बच्चियों की यह ख्वाहिश आती है कि उनकी ख्वाहिश है एक डॉल एंड डॉल हाउस की, और ये ख्वाहिश जो होती है उनके वालदैन अफोर्ड नहीं कर सकते, और जब हम ये बच्चों की ख्वाहिश पूरी करते हैं तो बच्चों को तो जो खुशी होती है बच्चियों को, साथ में उनके वालदैन इतना रिलीफ फील करते हैं क्योंकि उनका कहना ये होता है कि मेरी बच्ची रोज सुबह मेरी टांग पकड़ के ये कहती थी कि पापा आते वक्त हमारे लिए एक डॉल जरूर लाना, क्योंकि मैं जहाँ बहुत दूर डॉल से खेलने जाती हूँ, और हमारे पास कोई चॉइस नहीं होती थी कि उस दिन घर का चूल्हा जले या मैं उसके लिए डॉल लेके आऊं, तो वो भी उनकी आंखों में भी खुशी के आंसू होते हैं। और डिस्पैरिटी इतनी ज्यादा है कि कुछ जो घर हैं उनमें बच्चों के कमरे जो हैं वो भरे हुए हैं खिलौनों से, तो ये डिस्पैरिटी है। तो जब पॉवर्टी आ रही है तो उसके साथ ये चीजें भी होती हैं, और हमें ख्याल ये करना चाहिए कि हम किस तरीके से ये पॉवर्टी को ख़त्म करें, ताकि आपका जो मेन टॉपिक है उसका भी यही है कि हम किस तरीके से इसको हम वो कर सकते हैं। देखिए, मैं अक्सर कॉन्फ्रेंसेस के सिलसिले में मुख्तलिफ कंट्रीज जाता हूँ। मोस्ट ऑफ द कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड 2% देखिए पाकिस्तान वो कंट्री है जहाँ पे सबसे ज्यादा ज़कात या डोनेशंस दी जाती है, जो कि बहुत अच्छी चीज है, बट ये इंडिविजुअल डोनेशंस है। बट हमारी CSR के जो इदारे हैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए, अभी भी कॉर्पोरेट इदारे हैं,
वो इतने एक्टिव नहीं हुए हैं। दुनिया के कई ममालिक में इस तरह का है कि उनके जो कॉर्पोरेशंस हैं, जो कॉर्पोरेट इदारे हैं, अपना 1-2% ऑफ देयर टोटल इनकम वो खर्च करें किन पे, डिसेबल लोगों पे, किन पे, मजदूर लोगों के ऊपर, किन पे, सोशल वेलफेयर वर्क के अंदर। और आप यकीन करें कि अगर ये कानून पाकिस्तान के अंदर लागू होता है तो इससे हम तीन चीजें कर सकते हैं कि टोटल प्रॉफिट ऑफ एनी कॉर्पोरेट इदारा, उसका अगर हम कहें कि जो भी होगा वो डिसेबल पे खर्च करेगा, वो सोशल वेलफेयर के कामों में कम करेगा, तो हमारे यहाँ काफी हद तक कमी जो है आ जाएगी, सोशल वर्क के अंदर भी आ जाएगी। और ये डिसेबल लोग जो है खास तौर के ऊपर इस वक्त बहुत कम इस तरह की फाउंडेशन है जो डिसेबल लोगों को जो है ना अपने साथ लेके चल रही हैं। और उनको मैं ये सोचता हूँ कि फंडिंग भी उस हिसाब से, हुकूमत का तो मैं कोई ब्लेम नहीं करूंगा कि हुकूमत जो है कोई इस वक्त ऐसा चीज नहीं कर रही है कि जैसे हैं जो कि गवर्नमेंट के इदारे हैं वो अक्सर ये कहते हैं कि हमने कोटा जो है मुख्तस किया हुआ है डिसेबल लोगों के लिए, मगर जब आप वहां पे जाएं तो हमारे पास कई ऐसे लोग आते हैं जो डिसेबल लोग हैं और आके कहते हैं कि सर उन्होंने लिया था हमें बुलाने के लिए, मगर बाद में उनके तरफ से कोई चीज नहीं आई है। तो अगर ये दो चीजें कि एक कोटा डिसेबल लोगों के लिए रख दिया जाए और दूसरा यह है कि पॉवर्टी को हमने रिड्यूस करना है, क्योंकि पॉवर्टी का जो डायरेक्ट ताल्लुक है डिसेबिलिटी इज बोथ ए कॉज ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ पॉवर्टी एंड पॉवर्टी एंड डिसेबिलिटी रीइंफोर्स ईच अदर कंट्रीब्यूटिंग टू इंक्रीज वल्नरेबिलिटी एंड एक्सक्लूजन। तो इसका क्या है कि बहुत गहरा ताल्लुक है पॉवर्टी का और डिसेबिलिटी का। अगर हम डिसेबिलिटी को खत्म करना चाहते हैं तो हमने पॉवर्टी पे भी वो करना होगा और इसका हुकूमत को भी हमारा साथ देना होगा, और ना सिर्फ के साथ ये देना होगा कि डिसेबल लोगों को वो अकोमोडेट करें अपने इदारों के अंदर, और साथ ही इस तरह के कानून भी बनाने होंगे जिसकी रूह से अगर 1-2% ऑफ जो भी मैंडेटरी हो उन कॉर्पोरेट इदारों के लिए कि जो प्रॉफिट कर रहे हैं कि वो जनाब लोगों को अडॉप्ट करें, लोगों को स्पॉन्सर करें, सोशल वेलफेयर के काम करें, अपने इदारों में उन लोगों को लेके आए, तो मेरे ख्याल से काफी हद तक इसके ऊपर डिसेबिलिटी के ऊपर और पॉवर्टी का जो आपस के अंदर कनेक्शन है इसको हम खत्म करने में कामयाब हो सकते हैं। क्योंकि काफी और भी इस वक्त यहाँ पे लोग मौजूद हैं तो मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, मगर मैं बहुत ज्यादा मुबारकबाद देना चाहता हूँ ODAC को कि आज उसने इतना एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पे यूनिक प्रोग्राम किया और माशाल्लाह बड़े अच्छे अच्छे स्पीकर्स, मुझे जख्म साहब माशाल्लाह स्पोक सो वेल और बहुत अच्छे स्पीकर्स हैं, मैं चाहता हूँ कि अब मैं उनको भी सुनूं। एंड थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी, शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच सर फॉर एनलाइटनिंग अस विद योर थॉट्स। एंड सर मेरा आप सबसे, जो भी लोग इस कॉर्पोरेट सेक्टर से बिलोंग करते हैं, मेरा आप सबसे क्वेश्चन है, सॉरी प्लीज डोंट गेट ऑफेंडेड, आप लोगों की ऑर्गेनाइजेशंस में क्या आप लोग कैटर कर रहे हैं स्पेशल नीड्स को, और अगर कर रहे हैं तो आप लोग उनके लिए आप लोगों ने क्या मेजर्स लिए हैं? वुड एनीवन लाइक टू आंसर दिस? Okay, I would like to answer this. ये जो बात आप कह रही हैं, देखिए बिल्कुल सही इश्ताक साहब ने कहा कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड उस तरीके से काम नहीं कर रहा है देखिएगा।
We lost the voice, please. जरा देखिए, मेरे ख्याल से there is some problem. अगर कोई और इनको देना चाहे जब तक इजाजत हो तो मैं कुछ कमेंट कर दूं. जी सर. क्योंकि मैं मुझे अल्लाह ने एहसान किया मुझ पर कि मैं तीन अदारों का फाइनेंशियल सेक्टर में सरबरा रहा और तीनों अदारों में मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मोर देन 2% कोटा जो है जेन्युइनली डिफाइंड पर्सन विद डिसेबिलिटीज उनको मैंने वो मुलाजमत दी, जिसमें इस महफिल में भी मैंने जैसे कहा कि इरफान मुमताज बैठे हैं. तो ये लोग मुझे तो आज तक किसी ने कोई शिकायत नहीं की, इसलिए कि जब आप इन लोगों से मिलते हैं तो इनकी जो है ना डेफिशिएंसीज का भी एहसास होता है, लेकिन मोर देन दैट इनकी फिर आपको कैपेबिलिटीज का भी एहसास होता है, इनकी डिवोशन का भी एहसास होता है. तो ये वो जो लोग जब ये तो था ना मैंने जब था रखे आज तक दे आर कंटिन्यूइंग देयर सर्विस एंड नाउ दे हैव देयर पार्ट ऑफ द होल सिस्टम. तो ये तो था कि जब बगैर ट्रेनिंग के बस हमने दिए और रख लिए. अगर जैसे अभी बात हो रही है कि उनकी थोड़ी सी स्किल डेवलपमेंट की जाए, मसलन एक अदारे में इस वक्त शायद यहाँ पे नहीं है अकरम दानिश है, वो इज एक्सट्रीमली गुड इन आईटी एंड इंटरनेट रिलेटेड इश्यूज. तो वो उस अदारे में हमने उन्हें रखवाया और वो उनकी जो भी आईटी रिलेटेड इश्यूज हैं वो सारे बेहतरीन वो एड्रेस कर रहे होते हैं. एंड उनसे कम्युनिकेशन जैसे मैंने कहा दैट्स ओनली व्हाट ही नीडेड वाज अ स्मार्टफोन. अब वो किसी को उनसे बातचीत करने में वो कोई इशू नहीं आ रहा, वो अलहदा बात है. कल भी यहाँ पर किसी ने कहा था कि हमें भी थोड़ी बहुत इशारों की ज़ुबान सीखनी चाहिए. ये बात मैं समझता हूँ कि जब तक नहीं आएगी, जैसे ये सामने डेफ टॉक की खातून है, ये हेयरिंग है तभी तो इशारे बता रही है ना, मीनिंग जिसे हम लोग कहते हैं साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर्स. तो मैंने ये कहा था कि ये भी अमेरिका में आप जाइए यूरोप में जाइए, वन ऑफ द मोस्ट रिवॉर्डिंग पेइंग प्रोफेशन है. राइट फ्रॉम द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स टू एनी कांग्रेसमैन, जो भी मीडिया पे आता है ही हैज टू हैव ऑल मीडिया इंश्योर कि जी इंटरप्रेटर वहाँ पर मौजूद हो. मिलते नहीं हैं, मतलब दे आर हाईली पेड. जैसे मैंने कहा था गैलेडट यूनिवर्सिटी ऑफ वॉशिंगटन डी सी 70% जो स्टूडेंट्स हैं आई हैव विजिटेड देम ट्वाइस वो डेफ हैं, जिसे कहते हैं ऑफ द डेफ, और 30% हैं जो प्रोफेशन के तौर पे सर्विंग द डेफ पर्संस को अडॉप्ट करते हैं, जिसे कहते हैं फॉर द डेफ, एंड द लीडिंग प्रोफेशन इज साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर. तो ये इन लोगों के साथ जब तक आप कम्युनिकेशन नहीं होगी, मैं उस लिहाज से नहीं कह रहा, मेरी नवासी है अमेरिका में बॉर्न रेज, अभी वहाँ पर होती है 16 बरस की है, उसने अमेरिका से ऑन जूम पर यहाँ पर साइन लैंग्वेज सीखी और उसके बाद उसने अमेरिकन साइन लैंग्वेज सीखी और अब वो फेसबुक पे पाकिस्तानी बच्चे बच्चियों को जो डेफ हैं उनको बताते ही हैं कि भाई अमेरिकन लाइफ क्या है, ये क्या, मतलब शी इज़ नाउ इन इट. तो कहने का मकसद यह है कि मुझे तो शायद ज़्यादा दिक्कत आई है सीखने में, थोड़ी बहुत जो मैं जानता हूँ. The girls and the young youth are like this. उन्हें आप लगाएं वो दो तीन महीनों में the only thing they needed was practice. क्योंकि she has joined the Facebook platform, तो उसकी communication चल रही है, फिर अमेरिका में भी वो deaf लोगों में involved होती. Point I am trying to say is कि वो अगर 16-17 बरस की बच्ची जो है वो हमारे able society से इनके अंदर जा रही है, तो उसके अंदर जो जज्बा पैदा हो रहा है आज से अगली life, rest of the life, she will be devoted and committed to this. ये भी जो है ना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इनके इश्यूज को इनसाइड दें. मसलन मैं आपको कल भी शायद एक चीज़ कही थी, बड़ी मुख्तसर जी एक चीज़ बताता हूँ. एक डेफ मुझे कहता है कि मेरी हसरत है कि काश मैं भी सुनता कि माँ अपने बेटे को क्या कह के पुकारती है. ये एक छोटी सी चीज़ है, मैंने और आपने कभी महसूस भी नहीं किया होगा, लेकिन उसको ये हसरत थी कि मैं अपनी माँ को, वो जो बच्चा पुकारता है माँ को और सुनती है, वो क्या से कैसे बोलते हैं. इसी तरह डेफ लोगों, जैसे मैंने कहा था दे प्रेफर मैरिंग डेफ, ब्लाइंड जनरली उनके प्रेफरेंस होती है. तो आप डेफ पे बच्चे हैं, माँ बाप हैं, बच्चा पैदा होता है वो रोता है, हम बाहर वाइब्रेटर टाइप का मैकेनिज्म है वो माँ बाप माँ को फौरन जगा देता है. हमारे मुल्क में छोटा सा डिवाइस है, असिस्टिव डिवाइस, वो डेफ लोगों ने खुद तो बेचारों ने ईजाद की है, लेकिन वो बिजली के कनेक्शन वगैरह सही नहीं होते थे तो बिजली बिजली भी लग गई,
लेकिन स्टिल उन्होंने खुद से अपनी जरूरत का एक मसले का हल निकाला है। ब्लाइंड जैसे मैंने कल भी आपसे कहा था, मैं रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि आज की ऑडियंस फर्क है, वो जो किताब है विजन बियॉन्ड साइट, उसमें उस खातून ने से पूछा गया सक्सेस स्टोरीज जिसे मैं बता रहा था, कि उसने पूछा कि तुम रंग कितने रंग समझती हो, उसका ये सवाल था व्हाट इज कलर। उसको समझाना कि रंग क्या होता है, आप इस रंगीन दुनिया में रहते, इट वॉज अ चैलेंज। तो उसे पूछा गया कि व्हाट यू सी, उसने कहा आई डोंट सी एनीथिंग। पूछने वाले ने कहा दैट्स कॉल्ड ब्लैक कलर। उसका अगला जुमला था जिसने मुझे हिलाया, आप सबको भी हिला देगा, उसने कहा दैट मींस द ओनली कलर इन माय लाइफ इज ब्लैक कलर। अब ये चीज हमें मामूली लगती है, ये लोगों के ये इसमें बावजूद वो लड़की इस वक्त पीएचडी कर रही है, एमफिल कर चुकी है, और वो जो बुक है विजन बियॉन्ड साइट उसमें आप देखें, हालांकि वो बहुत ही थोड़े से सेगमेंट को कवर कर रही है, आई विश कि इंशाल्लाह नेक्स्ट एडिशन में वील एक्सपेंडेड। ये भी बुक भी जो है ये मेरी नवासी ने अक्रम दानिश के साथ, सॉरी सुलेमान अर्शद के साथ मिल के कंपाइल की है स्टोरीज। हमारा टारगेट है कि इसको बढ़ा के, इरफान मुमताज भी बाद में देखिएगा, डॉक्टर फैजा कुछ कहना चाह रहे हैं उनको दीजिए। तो आई थिंक हमें बढ़ के ना दो कदम आगे, जैसे मैंने कहा था कि अल्लाह ने हमें एबल बच्चे दिए हैं, सो कॉल्ड एबल, वो ये बुरा मनाते हैं एबल, सभी अपने मतलब है कि जो किसी माजूरी से का शिकार नहीं है, पर्सनल डिसेबिलिटीज में शामिल नहीं होते, उसका शुक्राना जो है वो यही है कि हम इनका हाथ पकड़ें, इनके साथ चलें। जब उस कमिटमेंट के साथ चलेंगे तो मसले, हमारे भी तो जिंदगी में मसले आते हैं ना जी, हम कहीं ना कहीं से उन मसलों का हल ढूंढते हैं ना, क्यों हम इनके मसलों का हल ढूंढने के लिए जिंदगी का कुछ थोड़ा सा सेगमेंट वक्फ कर दें बकिया जिंदगी में। मैं ओवर टू यू डॉक्टर फायजा, आई वुड अप्रिशिएट अगर इरफान मुमताज को आप कहें। जी जी सर, मुमताज इस्लाम साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे, इरफान मुमताज साहब प्लीज अगर उनको कोई हेल्प कर दे। गुड डेफ है उनको, जी डेफ डेफ टॉक की टीम से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि उनको वॉइस में आप प्लीज इंटरप्रेट कर दीजिए, वो इशारों में मान दिया। टीम करो जो जिन चाहे, क्या आप इंटरप्रेट कर सकते हैं इसको वॉइस में? थोड़ा सा लाउडली आप प्लीज, क्योंकि आप वैसे ही आप डिस्टेंस पर बैठे तो आप मास्क रिमूव करके लाउडली बोलिए। ये हमारी इंटरप्रेटर सुन रही है, इंशाल्लाह बता देंगे जी। इंफॉर्मेशन ले लीजिए, लैपटॉप थोड़ा सा ऊपर चला जाए, शहबाज इस्लाम साहब को मौका देने, डिस्कनेक्ट हो गए थे। हेलो जी फैजा, जी सर इरफान मुमताज साहब अपनी बात मुकम्मल कर लें, देन आपकी तरफ आते हैं सर। We also have Suleiman Arshad जो blind है और Commonwealth का third prize win किया था इन्होंने on paraclimbing, blind है, Queen of England से prize win लिया था। Welcome Suleiman साहब।
मैं अपने वैल्यूड स्पीकर से रिक्वेस्ट करूंगा क्योंकि हम टाइम के लिमिट पर पहुंच गए। इंटरप्रेटर जरा बता दें कि इरफान मुमताज ने क्या कहा है, अगर आपको जी मेरी रिक्वेस्ट है सब स्पीकर से कि हमें कुछ 10 मिनट और दे दीजिए, क्योंकि जिनके लिए हमने इस पूरी महफिल को सजाया है अब उनकी बात सुनने का वक्त आया है, तो हमें आपके 10 मिनट और चाहिए होंगे जो कि हम टाइम लिमिट पर जब के पहुंच चुके हैं। थैंक यू। मसला नहीं इंशाल्लाह। ये इंटरप्रेटर जब टॉप प्लीज आप अपना माइक अनम्यूट कर दें एंड प्लीज इफ यू कैन कन्वे द मैसेज। माइक जी हम आपको सुन सकते हैं, आप प्लीज इंटरप्रेट कर दीजिए इरफान मुमताज साहब ने क्या कहा। टीम डेव टॉक आपने फिर माइक जी इंटरप्रेटर आप बताइए कि कुछ थोड़ा सा इरफान मुमताज ने क्या कहा। इरफान मुमताज की वीडियो मुझे मेरी स्क्रीन पर नहीं आई, साइन लैंग्वेज की इरफान मुमताज की वीडियो मैंने नहीं देखी, मेरी स्क्रीन पर नहीं आई। अच्छा वो स्ट्रेंज, ये तो फिर आदिब साहब ये देखे कि तो एक मसला है ना हमारा। नहीं तो वीडियो देख रही है एक्चुअली क्योंकि हम सब देख पा रहे थे उनको, और आप एक काम ये कीजिए कि इरफान साहब से आप साइन लैंग्वेज में दोबारा रिक्वेस्ट कर लीजिए कि वो अपनी बात रिपीट कर दें, मैंने उनको पिन भी कर दिया यहाँ सामने। आपको दिख रहे हैं इरफान साहब? क्या मैं इंटरप्रेट करूं कि वो क्या कह रहे हैं? जी प्लीज कर दीजिए। बोले बोले वो कह रहे हैं कि हम लोगों की मतलब जॉब वगैरह का तो बहुत इश्यूज आते हैं, हम लोगों की तालीम तो हम लोगों को दे दी जाती है लेकिन हमें जॉब के मतलब ड्यूरेशन जॉब हम लोगों को नहीं मिलती ना, तो इसके बारे में भी आप कुछ इन्फॉर्मेशन दें कि मतलब किस तरीके से जो है वो जॉब दी जाए डेफ लोगों को। ठीक है फैजा, देखिए इश्ताक बेग साहब ने बिल्कुल सही फरमाया था कि जितना काम वेस्ट में हो रहा है उतना पाकिस्तान में नहीं हो रहा है, और बिल्कुल सही फरमाया इश्ताक साहब ने, और इश्ताक साहब के साथ खुद उनका तो दोनों रोल अदा कर रहे हैं ना, वो एक सर्विस प्रोवाइडर का रोल भी अदा कर रहे हैं और एक बिजनेसमैन का भी रोल अदा कर रहे हैं। देखिए पाकिस्तान में आज अगर जो कॉरपोरेट वर्ल्ड काम कर रही है ज्यादा करना चाहिए, मैं इससे अग्री करता हूँ, लेकिन जितना काम वो आज कर रही है वो भी बहुत है, और मतलब अगर आप रिमोट एरियाज पे चले जाएं तो ये कॉरपोरेट वर्ल्ड ही है जो थर में जाके काम कर रही है, जो जाके बहुत रिमोट एरियाज में काम कर रही है, जो कि जितना गवर्नमेंट को करना चाहिए उतना नहीं कर रही। लेकिन और ये भी रियलाइजेशन कॉर्पोरेट वर्ल्ड में बिल्कुल बढ़ रही है, आप ये आप कोविड में देख ले, कोविड के दौरान जितना कॉर्पोरेट वर्ल्ड ने कंट्रीब्यूट किया और आगे बढ़ के कंट्रीब्यूट किया वो बहुत ज्यादा है। हैविंग सेड दिस यस वी आर लैगिंग फार बिहाइंड, जिसमें हमें इम्प्रूव करना चाहिए, आई एग्री विथ यू। जो बात अभी इरफान साहब कह रहे थे, देखिए एक बहुत अच्छा पार्ट ये आया है कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड ने अब हायरिंग शुरू करी है, वो ये सोच के भी शुरू करी होगी कि इससे हमारे ब्रांड का इमेज इंप्रूव होगा कि हम डिफरेंटली एबल लोग हायर कर रहे हैं, सो हम एज अ मार्केटिंग टूल इस्तेमाल करके किया होगा, लेकिन लोगों ने हायर करना शुरू कर दिया है। ये भी देखा गया है कि बिल्कुल सही फरमाया हमारे किसी साथी ने के जो डिफरेंटली एबल्ड लोग होते हैं उनका उनका उनकी परफॉर्मेंस बेहतर पाई गई है, बिल्कुल बेहतर पाई गई है, क्योंकि वो डेडिकेटेड होते हैं टूवर्ड्स वर्क। और एक और एज ए ह्यूमन रिसोर्स प्रोफेशनल मैं आपको बता रहा हूँ कि एक बहुत बड़ा फैक्टर जो ऑर्गेनाइजेशन देखती है
और वो ये देखती है कि जो जो डिफरेंट एबल्ड लोग होते हैं वो जब आते हैं ऑर्गेनाइजेशन में तो उनका रिटेंशन बहुत अच्छा होता है, और ऑर्गेनाइजेशन में सबसे बड़ा मसला ही रिटेंशन का है कि वो आते हैं और वो छोड़ के जल्दी नहीं जाते, वो दे वर्क विद द ऑर्गेनाइजेशन फॉर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। सो बट अगेन इट इज स्क्वायर वन के हमारी ऑर्गेनाइजेशंस को भी जाके समझाना है, जिन्होंने ये करना शुरू कर दिया है उनको ये फील हुआ है कि ऑर्गेनाइजेशन। सो लेकिन ये अगेन स्क्वायर वन, ये एस्पिरेशंस बिल्ड करना लोगों के अंदर भी, द डिफरेंट एबल्ड पीपल के अंदर भी और ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी कि ये लोग हायर करें, स्क्वायर वन अगर आप उनको ये समझते हैं कि वो जनरल एजुकेशन लेके वो ऑर्गेनाइजेशन में आएंगे तो प्रोबेबली वहां कंपटीशन ज्यादा है, द कंपटीशन लेसर इन वोकेशनल ट्रेनिंग। जैसे कि हम सब यही बात अग्री कर रहे हैं कि वी नीड टू हैव मोर वोकेशनल ट्रेनिंग। सो ऑर्गेनाइजेशंस आर मतलब अगर स्टार्क वेक साहब जो काम कर रहे हैं उसमें बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड से जो कि उनके साथ मिलके काम कर रही हैं। सो इन बोथ वेज ऑर्गेनाइजेशंस आर वर्किंग बट वी आर लैगिंग फार बिहाइंड, वी नीड टू वर्क मोर ऑन दिस। बहुत वैलिड आपका जो ऑब्जर्वेशन और आपने अपना जज्बा शेयर किया शहबाज साहब। फायजा देखिए मुश्ताक भट्ट हैं, ये डेफ हैं, सुलेमान ब्लाइंड है, जरा थोड़ा सा इनको भी मौका दीजिए। जी जी सर, जी बिल्कुल लेते हैं इनको। शहबाज साहब आपने बड़ा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट दिया है और बेसिकली ऑडियंस का मकसद का उनका वो नजर नहीं आएगा क्योंकि वो जो बोल रहे हैं ना, ये मुश्ताक भट्ट हैं सरसैयद डेफिनेशन इस्लामाबाद के। हमारी कोशिश यही है जो कॉर्पोरेट सेक्टर जो आपने हाईलाइट किया है वो जो कुछ भी कर रहा है वो भी इस प्लेटफॉर्म पे हाईलाइट हो, लाइक के इलेक्ट्रिक ने हमारे साथ ताबुन किया और उसमें उन्होंने हाईलाइट किया है कि वो इस जैसे कॉल सेंटर उनका चल रहा है तो उस पर क्या हो रहा है, और सुलेमान इलाही साहब जैसे जैगम साहब ने जिक्र किया वो उस कॉल सेंटर को रन कर रहे हैं करेंगे जो इंटरप्रेट करें जो मुश्ताक भट्ट कह रहे हैं। आप करो जो दिल चाहे, आप जरा बता दें क्या कह रहे हैं। जी डेप टॉक एंड जो दिल चाहे आप लोग प्लीज हमें बताइए। सर अगर मैं बता दूं, मैं मुश्ताक एक्सक्यूज मी सर, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आरिफ है, मैं मुस्तफा साहब का बेटा हूँ, साथ ही बैठा हुआ हूँ। उनका क्वेश्चन अगर मैं बोल दूं तो द बेसिक क्वेश्चन इज दैट कि हम यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटी की तो बात करते हैं लेकिन उनकी जो वोकेशनल ट्रेनिंग से पहले जो उनकी बेसिक ट्रेनिंग जहाँ पर जो एजुकेशन स्टार्ट हो रही है, एक बच्चा एफ ए कर लेता है, ग्रेजुएशन कर लेता है लेकिन वो उस तरह पढ़ा लिखा नहीं होता या नॉर्मल बच्चों की तरह जो नॉर्मल बच्चों से कंपीट नहीं कर पाता क्योंकि उसका बैकग्राउंड एजुकेशन का स्ट्रॉन्ग नहीं होता। वो डिग्री तो ले लेता है लेकिन उस तरह का एजुकेटेड नहीं होता। ही हैज ओनली अ डिग्री, अ पेपर ऑफ डिग्री के उस वो सिर्फ उसके पास वो होती है और वो बेसिक इसलिए होती है क्योंकि हमारे इंस्टीट्यूशन जो डेप पाकिस्तान में है खासतौर पर इस्लामाबाद की अगर मैं बात करूं तो दो इंस्टीट्यूशन यहां पर है। जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो है ही नहीं कि बच्चे को आप बाहर जाके कंपीट के लिए करें, वो ऐसी एजुकेशन है जहां पर सिर्फ आपको डिग्री दे सकते हैं लेकिन वो आपको आगे जाके कंपीट नहीं करवा सकते दूसरे वर्ल्ड में। इसी तरह एक तो सबसे पहला प्रॉब्लम यहां पर आता है, दूसरा अगर बच्चा वहां पर क्रॉस करके कुछ सीख भी चला जाता है, कुछ थोड़ा सा एजुकेशन उसके पास भी होती है लेकिन वो जब बाहर जाके कंपीट करता है कोई पेपर वगैरह देता है तो वहां पर भी रह जाता है। देन अगेन एक तो ये बैरियर आ गया, तीसरा ये भी बैरियर आ गया कि अगर उसको जॉब मिल भी जाती है और वो क्योंकि कॉर्पोरेट सेक्टर में यू नो वेरी वेल मुश्ताक साहब कह रहे हैं कि वहां पर कंपटीशन रहता है, आपकी परफॉर्मेंस एवेल्युएट हो रही होती है तो वहां पर क्योंकि स्टाफ की और बाकी लोगों की ट्रेनिंग नहीं होती देन अगेन उनको दोबारा मसला होता है, ठीक है, तो वो सस्टेनेबिलिटी भी नहीं होती। तो बेसिक रूट कॉज अगर हम देखें तो मुश्ताक साहब का कहना ये है कि अगर हम एजुकेशन पे बहुत ज्यादा फोकस करें, हम अपने टीचर्स को साइन लैंग्वेज सिखाएं,
इवन अभी ये कह रहे हैं कि स्कूल्स के अंदर अभी तक टीचर्स जो हैं वो इक्विप नहीं है साइन लैंग्वेज से. तो जब एक बच्चे के साथ आप कम्युनिकेट ही नहीं कर पाते तो हाउ इट इज पॉसिबल कि आप बच्चे को ट्रेन भी कर रहे हैं. जो बुक्स में लिखा हुआ है, इवन दो देर इज नॉट नेसेसरी कि जो बुक में लिखा है वो आप पढ़ा दें बेबी और यू नो द बॉय और गर्ल कैन गेट एजुकेशन, वो तो ऑलरेडी लिखा हुआ है. वो स्कूल भेजने का होता ही है कि एक सिस्टम से एक माइंड सेट आपका बनाया जाए. सो मेरी राय यह है अदीब साहब कि एक आप नेशनल लेवल पे एक वेबिनार इस पे करें, इस मौजू पे हाफ डे या वन डे, कि इनकी एजुकेशन में इन्वॉल्व कौन लोग हैं, कौन से अदारे हैं, और जो नहीं इन्वॉल्व अदारे और बच्चे जो हैं वो सारे इस ओनली इस इशू को हम एड्रेस करें. पॉइंट जो उन्होंने रेज किया है आई फुली एग्री कि हम कैजुअली इस चीज़ को ले रहे होते हैं. डॉक्टर फायजा, अगर आप सुलेमान अरशद जो ब्लाइंड है यहाँ पे मौजूद हैं और पाकिस्तान का पैरा क्लाइंबर हैं, कॉमनवेल्थ थर्ड प्राइज दिया था, उनको भी अगर आप इन्वाइट करें. सुलेमान अरशद जी सर, बिल्कुल सर. मिस तहमीना का एक क्वेश्चन है, उनको ले लें, देन विल कम टू जी सर. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज तहमीना फ्रॉम स्पेशल ओलंपिक्स पाकिस्तान. मैं कल भी मैं बात कर रही थी ज्यादा कि विजुअली इम्पेयर्ड, हेयरिंग इम्पेयर्ड और फिजिकल जो डिसेबिलिटी वाले लोग हैं उनको तो मौका मिल जाता है कहीं ना कहीं एजुकेशन का भी, जॉब्स का भी, लेकिन आईडी वाले जो बच्चे हैं उनके लिए बहुत ज्यादा मसला है. और इस वक्त हमारे पास जो है तकरीबन 65,000 एथलीट्स रजिस्टर्ड हैं जो आईडी हैं. ये वो हैं जो स्कूल से हमने लिए हुए हैं, जो आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं जो, क्योंकि देखिए स्कूल वो एक हद तक जाते हैं 15 टू 20 इयर्स तक, उसके बाद जो आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं उनका क्या, उनका कोई फ्यूचर नहीं होता. हम लोगों ने अभी इंटीरियर में जाके काम करना शुरू किया है तो लोगों ने चेन करके रखा हुआ है, घर में कैद करके रखा हुआ है बच्चों को, क्योंकि वो भाग जाते हैं. तो उनके तो ना एजुकेशन है रूरल एरियाज में, अनफॉर्चुनेटली पंजाब में भी यही हालात है, केपीके में भी यही हालात है. तो इन उन लोगों के लिए जो आईडी वाले होते हैं, क्योंकि ना वो समझ पाते हैं चीज, समझ सकते हैं बहुत अच्छी तरह, अगर एक दफ़ा उनको ट्रेन कर दिया जाए, उनको वोकेशनल ट्रेनिंग प्रॉपर तरीके से दे दी जाए. हम लोग अपने स्पेशल ओलंपिक्स में पहले ट्रेन करते हैं एथलीट्स को, उसके बाद फिर हमको जॉब पर लगाते हैं. तो ये वाकई बहुत बड़ा एक अलमिया है कि अभी तक हमारे पास बच्चे जो हैं वो जब हमको स्पोर्ट्स के लिए लेकर आते हैं तब तो वो आ जाते हैं, लेकिन उनके माँ बाप का और बाकी घर वालों का यही कंसर्न होता है कि उनके लिए आगे क्या रखा हुआ है. तो अभी डीपीडी के साथ हम लोगों ने जॉब कमेटी बनाई थी और उसमें हम लोगों ने काफ़ी, इसमें हमारे साथ निज़ामानी साहब भी थे, एडिशनल सेक्रेटरी जलाल साहब थे, नॉर पीडीपी से, डेफ रीच से अक्रम साहब भी थे. तो हम लोगों ने बहुत जॉब के ऊपर हम लोगों ने कमेटी बना के जॉब हम लोगों ने जो गवर्नमेंट के जो सिंध सेक्रेटेरिएट में और बाकी जो लोग हैं जो इनके डिपार्टमेंट्स हैं उनसे हमने जॉब्स के मंगवा तो लिए थे और हमने आइडेंटिफाई भी कर दिया कि जी इस जॉब के लिए ये लोग सूटेबल हैं, लेकिन उसके बाद वो चीज़ वहीं की वहीं रह गई. लेकिन ये सिर्फ अब हमारे गवर्नमेंट सेक्टर का काम नहीं है और बाकी जो जो बाकी प्राइवेट हमारे स्टेक होल्डर्स हैं उनका भी काम है कि प्लीज़ दे शुड कम अहेड. मैं ज़रूर यहाँ पे रिक्वेस्ट करूँगी ज़िगम साहब आपसे भी, इश्तियाक बेग आपसे भी और बाकी जितने लोग जो इस वक्त इस सेक्टर में हैं कि प्लीज़ आप लोग हमारे इन बच्चों को मौका तो दें एक दफ़ा. मेरा अपना बेटा जो है ही इज़ 32 ईयर्स ओल्ड नाउ, अभी मैंने चैट के अंदर भी लिखा था कि ही हैज़ अ सक्सेस स्टोरी, कि वो उसको हमने सबसे पहले जब डेन पार्क फैक्ट्री में लगाया तो लोग डर गए थे इन बच्चों से. हमारे चार एथलीट्स को मौका दिया गया था कि एक नॉर्मल फैक्ट्री में पैकेजिंग में इन बच्चों को इन्वॉल्व किया गया. लोग यकीन माने उनके माइंडसेट्स वही थे कि ये पागल बच्चे हैं, ये कुछ नहीं कर सकते. लेकिन हमने जाके काउंसलिंग की एज अ पेरेंट, एज अ स्पेशल ओलंपिक्स के बिहाफ पे. तो जब हमने जाके उनके वर्कर्स के एम्प्लॉयज की वहाँ पे जब किया उनकी, हम लोगों ने थोड़ा सा उनकी काउंसलिंग की, उनको कहा कि मौका दें आप एक दफ़ा, बिलीव मी आज वो बच्चे तकरीबन 10 साल हो गए कि वो बच्चे वहाँ काम कर रहे हैं. हमारे 3 बच्चों से शुरू हुआ था, इस वक्त हमारे 14 बच्चे हैं जो वहाँ पे एम्प्लॉयड हैं. तो ये एक सक्सेस स्टोरी है, लेकिन हमें बाकी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो मौका मेरे ख्याल है कि उनके कनेक्शन का इशू है. तो सुलेमान साहब का मैं इंट्रोडक्शन ज़ैबान साहब ने तो करवा ही दिया,
मैं ये बता दूं कि प्रोजेक्ट वर्चुअल के पीछे एक ये अनसंग हीरो हैं जिन्होंने के पूरी कम्युनिटी में इस इवेंट के इस प्लेटफॉर्म के लिए हमारे साथ दिन रात काम किया है. तो सुलेमान साहब, वी आर टेकिंग यू ऑन द स्क्रीन और आप प्लीज जो भी आप बात करना चाहते हैं कीजिए. जी अस्सलाम वालेकुम. सबसे पहले तो मैं अपना थोड़ा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन कराऊंगा. रिसेंटली मैंने ग्रेजुएशन किया मैनेजमेंट साइंसेज में पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से, और मेरी एजुकेशन में खास कंट्रीब्यूशन जो है वो जेगम साहब का बहुत ज़्यादा था. 2013 से जेगम साहब मेरे साथ अटैच हुए हैं, सो इनकी सब वजह से ही मैं एजुकेशन भी हासिल कर चुका हूँ. और रिसेंटली मैं पाकिस्तान में वाहिद हूँ विजुअली इम्पेयर्ड जिसने एडवेंचर स्पोर्ट्स को स्टार्ट किया. पैराग्लाइडिंग, रॉक क्लाइंबिंग, वॉल क्लाइंबिंग, यू नेम इट, मैंने वो तमाम एक्टिविटीज़ की हैं. और मेरा फ्यूचर प्लान है, फ्यूचर गोल है कि मैं पाकिस्तान के कुछ माउंटेन्स जो हैं वो मैं उसको सबमिट करूं. ये मेरा फ्यूचर प्लान है. और इसके साथ साथ डेफिनेटली मैं खुद एक हाईली एजुकेटेड हूं और मैं जॉब फाइंड कर रहा हूं. जेगम साहब नोज के हमें कितनी प्रॉब्लम्स होती हैं कि सबसे बड़ी चीज़ है, क्योंकि मैं एज अ ट्रेनिंग सेक्टर में काम कर रहा हूं. डिसेबिलिटी इंक्लूजन की बात करते हैं, एक्सेप्टेंस नहीं है अभी भी. कई दफ़ा इंटरव्यूज दिए हैं, उन्हें कन्वेंस करने की कोशिश की अपनी एक्सपर्टीज बताने की, क्योंकि मैं लैपटॉप भी इस्तेमाल कर सकता हूँ अच्छे से अच्छा, मतलब ऑफिस पूरा इस्तेमाल कर सकता हूँ, एमएस ऑफिस, उसके अलावा ब्राउजिंग स्किल्स जो जो एक आम ऑफिस में चाहिए होती हैं. लेकिन 2017 के बाद, मेरी ग्रेजुएशन के बाद, स्टिल मैं लुकिंग कर रहा होता हूँ कि मुझे कोई जॉब मिले इस तरह से, जो कि अभी तक बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है इस चीज़ में. स्पोर्ट्स को, क्योंकि मेरा एक पैशन है स्पोर्ट्स, मैं समझता हूँ कि अगर आप एक पर्सन विद डिसेबिलिटीज को एजुकेशन दे दें तो उसके लिए शायद सबसे बड़ी चीज़ होगी. और अगर आपने एम्पावर करना है तो वो स्पोर्ट्स है. क्योंकि जब मैं पहले मीडिया में देखता था इनका इनकी कोई इनके बारे में कोई भी डॉक्यूमेंट्री बनती थी तो वो बड़े सैड म्यूजिक के साथ चल रही होती थी, और वो ऐसे शो करते थे कि पर्सन विद डिसेबिलिटी कैन नॉट डू एनीथिंग, और वो बड़ा एक सिंपथेटिक म्यूजिक चलाते थे. अभी आपने कहा, मेरी कुछ डॉक्यूमेंट्रीज मैंने अदीब साहब के साथ भी शेयर की होगी, उसमें एक एनर्जी होती है, एक थ्रिल होता है. एडवेंचर स्पोर्ट्स का नाम ही जब लेते हैं तो जो एक आम बंदा होता है, जो देखने वाला बंदा भी होता है, वो भी सोचता है कि एडवेंचर स्पोर्ट्स हम कैसे करेंगे. सो ये करने का मकसद ये था कि जो ऑडियंस है, जो देखने वाले लोग हैं, उनको पता चले कि अगर ये इतनी एडवांस लेवल की चीज़ कर सकते हैं. सो मेरे ख्याल से जो छोटी छोटी चीज़ें रह जाती हैं वो तो कोई मसला है ही नहीं इनके लिए करना. सो पर्पस यही है कि सोसाइटी को हम अवेयरनेस दे सकें, पॉलिसी में चेंजिंग ला सकें. एक कॉन्सेप्ट है, नथिंग अबाउट अस विदाउट अस, कि जब कोई भी पॉलिसी बने, जैसे अभी मैम ने जिक्र किया स्पेशल ओलंपिक्स का, तो हर सेगमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी, जैसे मैं विजुअली इम्पेयर्ड हूँ, फिजिकल है, पीपल विद हियरिंग इम्पेयर्ड है, एंड जो हमारे बाकी डिसेबल स्पेशल इंटेलेक्चुअल बच्चे हैं, उनको भी पॉलिसी मेकिंग में ऐड करना चाहिए, ताकि मैं बेहतर जानता हूँ कि मेरे लिए क्या पॉलिसी होनी चाहिए, इसी तरह बाकी डिसेबिलिटीज के लोग. सो यही चीज़ है. और आपकी इस कोशिश को अदीब साहब और आपके साथ जितने लोग हैं, स्पेशली जेगम साहब, शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने इतना अच्छा प्लेटफॉर्म अरेंज किया. एंड आई होप एंड विश कि हम इन फ्यूचर में ये फिजिकली किसी जगह पर हम कर सकें. थैंक्स अ लॉट. सुलेमान के लिए जो हम इंडिविजुअली कर सकते थे, लेकिन अदारे बढ़ के इतना टैलेंटेड ये लड़का है, लेकिन जॉब के लिए वो लोग इधर उधर बातें आए भाई शेयर कर देते हैं, आगे नहीं बढ़ते. मैं उनसे एक गुस्से में सवाल करता हूँ कि यार तुम वैसे तो शिकायत करते हो जी गवर्नमेंट कोटे पे फलां चीज, हमारे आधे लोग काम करने वाले नहीं है, वो तो सब एक्सेप्टेड है आपको. एक बेचारा ब्लाइंड या एक डेफ या एक माजूर लड़का जो है वो आपके लिए हाईली प्रोडक्टिव चाहिए, वो आपको समझ ही नहीं आता है. ये अक्सर अदारों में आप जाए, पर्टिकुलरली गवर्नमेंट में जहाँ 2% की कंपल्सरी है, उनसे जाके देखें, आधे गवर्नमेंट के वहाँ में जो बैठे लोग होते हैं वो जैसे अच्छा तो लफ्ज़ नहीं लगता कि कुछ नहीं करने वाले होते, वो आपको एक्सेप्टेड होते हैं गवर्नमेंट अदारों को. लेकिन एक ब्लाइंड लड़का आएगा, उससे सारी कैपेबिलिटीज के इश्यूज खड़े करके, ये जैसे सुलेमान की छोटी बहन है वो भी ब्लाइंड है, अब वो भी पढ़ रही है, लेकिन वो जब देखती होगी कि मेरे बड़े भाई ने इतनी जान मार के तालीम, आपने इनकी एक्सेंट सुना होगा, इनकी बातें सुनी होगी, इनकी तालीम इनकी बातों से टपक रही थी कि माशाल्लाह ही इज़ एजुकेटेड, तो अब वो बहन भी कहती होगी मैं पढ़ तो लूँगी और बड़ी अच्छी मेहनत से पढ़ रही है, मैं करूँगी क्या. तो
ये इतनी डिमोटिवेशन भी हो जाती है लोगों के लिए कि अगर हम कर भी रहेंगे तो हमें सोसाइटी ने रिकग्नाइज तो करना नहीं। और जैसे तहमीना बहन ने बात की, ये बिल्कुल जिन जिसको कहते हैं जिस तन लगे वो तन जाने, ये इतना आसान नहीं है। यकीन कीजिए, मेरा तो क्योंकि 35 वर्ष का वास्ता है, एक माजूर या डिसेबिलिटी के बच्चे को रेस करना कितना बड़ा चैलेंज होता है और उन माँ बाप के लिए कितना बड़ा एक माशरे का मसला है। हम उससे महफूज हैं और हम आगे बढ़ के अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए 5-10% भी अपना वक्त इनके लिए नहीं दे सकते, अपनी कोशिशें इनके लिए नहीं दे सकते। मैं एक तमीना बहन, एक दोस्त हैं इस्लामाबाद में, उनकी बच्ची भी इसी तरह मेंटल स्लो है बेचारी, तो अब वो बच्ची जवान हो गई है। अब वो बच्ची माशाल्लाह बच्ची है, खूबसूरत है, माँ के लिए वो कहती है कि जी मुझे एक लम्हा भी इस बच्ची को मैं नहीं अलहदा छोड़ सकती। इनको सोसाइटी एट लार्ज कोई हेल्प करने तो नहीं आएगा, एक्सप्लॉयट करने वाले 10 खड़े होंगे बाहर। तो ये इतनी आसान चीज़ें नहीं हैं जो हमें बढ़ के इन लोगों के साथ चलना है। और ये हमने सारी बातें तो की हैं, लेकिन ये जद्दोजहद यकीन कीजिए 35 साल से पाकिस्तान, 70 ईयर्स, हाफ ऑफ पाकिस्तान लाइफ मुझे इसमें हो गया है। बहुत कामयाबी नहीं होती कि अदारे अपने रिस्पॉन्स को करें। अब देखें ना, 2% के लिए हम जद्दोजहद करते रहे 70 बरस, वो 1% हो गया। ये मतलब हमारी कामयाबी का नाकामी का जो भी कह लीजिए। तो आप जो अदीब साहब जो कर रहे हैं, मैं फिर रिपीट करूंगा, ये इसकी किसी को एंगेज करके ये सारे चीज़ों को आपने सेट ऑफ रिकमेंडेशन बुलेट पॉइंट्स में लाना है। और जो आपने WHO के जो कल बुलाए थे, बहुत अच्छी उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि UN की डेफिनेशन में द वर्ड इज पर्सन विद डिसेबिलिटीज, तो वो एक यूनिफॉर्म, ये जो है ना डिफरेंटली एबल्ड या इम्पेयर्ड, ये आप कभी पूछें ब्लाइंड से तो विजुअली इम्पेयर्ड उसे बुरा लगता है। मैं इम्पेयर्ड नहीं हूँ, मैं ब्लाइंड हूँ, दैट्स इट। बट मैं इसके अलावा बहुत कुछ हूँ, सिर्फ देख नहीं सकता। लेकिन इसी तरह डेफ लोग जो हैं ग्लोबली, दे प्राउडली से कि यस वी आर डेफ, हमें ये इम्पेयर्ड और ये अंग्रेजी आना बोलो हमारे साथ। इसी तरह पर्सन विद डिसेबिलिटीज, दे आर नॉट डिसेबल्ड, जो बुरा मनाते हैं हमें डिसेबल्ड मत कहो, वी आर ए पर्सन विद ए डिसेबिलिटी। वो एक माजूरी हमें है कि हम सुन नहीं सकते, देख नहीं सकते, या हमारा इस माशरे में जैसे मेंटली हम लोग कहते हैं, कितने लोग हैं कि जो जानते बूझते हुए जाहिलाना बातें कर रहे होते हैं, वो तो हमारे लिए सब एक्सेप्टेबल है। और ये लोग जो इंतहाई ऑनेस्ट कमिटेड हैं, इनके लिए हम 2 कदम आगे बढ़ा के नहीं कर सकते। तो आई फील के इस प्लेटफॉर्म से इंशाल्लाह अजीज ये आवाज़ उभरेगी। और अदीब साहब, ये ख़त्म नहीं होना है, ये आपका 1000 माइल जर्नी का ये पहला स्टेप है। इंशाल्लाह वी विल सिट टुगेदर एंड प्लान इंशाल्लाह द नेक्स्ट 2 or 3 इवेंट्स। और हमें तहमीना बहन और इस टाइप के जो बहुत लोग हैं, इश्तियाक साहब, इनको भी हम शामिल करेंगे और एडवाइजरी के जी हमें अगले इवेंट्स को ऑर्गेनाइज करने में, सो दैट एटलीस्ट आवर वॉइस रीचेस। ठीक है, ओवर टू यू सर। जी, थैंक यू वेरी मच जहरम साहब, सलमान साहब, थैंक यू वेरी मच। जब सलमान साहब से बात हो रही थी इस इवेंट की एक्टिविटीज जब हम प्लान कर रहे थे और अभी ये हम रीच को अपनी बढ़ा रहे थे, तो उन्होंने एक वीडियो मुझसे शेयर की जो मैं देख के हैरान रह गया कि सलमान साहब की अपनी वीडियो है। और उससे पहले मैं इनको इतना नहीं जानता था, सिर्फ जैगम साहब के रेफरेंस से बातचीत हुई थी, तो मैंने ये वीडियो चैट में शेयर की और ये इस प्लेटफॉर्म पे भी रिले हो रही है। सलमान ये सक्सेस स्टोरीज के जो पोर्शन है उसके अंदर सलमान साहब की प्रोवाइड की भी, सिर्फ अपनी ही नहीं, देखिए वो सिर्फ अपनी वीडियो नहीं, उन्होंने मुझे सर्च करके दी है मुख्तलिफ लोगों की जो सक्सेस स्टोरीज है। तो अब मेरी रिक्वेस्ट आप सबसे ये है कि ये वीडियो जरूर देखिएगा और फिर इंशाल्लाह ताला जैसे जैगम साहब ने कहा है, हम बिल्कुल दिस इज जस्ट अ स्टार्ट, इट इज नॉट द एंड, और हम इससे इस एजेंडे को लेके इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। तो मेरे ख्याल है कि हमने बड़ा अच्छा डिस्कशन हुआ, एंगेजिंग डिस्कशन हुआ, इंटरेक्शन हुआ। तो थैंक यू तमाम स्पीकर्स का, जैगम साहब का, शहबाज इस्लाम साहब का, मिर्जा इश्तियाक बेग साहब का, रौनक लखानी साहबा ऑब्जर्वर के तौर पर हमारे साथ मौजूद हैं। नेक्स्ट सेशन में रौनक लखानी साहबा जो हमारे साथ स्पीकर होंगी, और मुश्ताक साहब, इरफान मुमताज साहब, सुलेमान साहब, थैंक यू वेरी मच सर, अस्सलाम वालेकुम।